डेयरी फिलिंग सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा होती है जो कि दो दवाओं से मिलकर बनी होती है, जिसका इस्तेमाल अस्थमा के इलाज में किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को COPD है, किसी बच्चे के गले में बहुत ज़्यादा कफ जमा हुआ है, तो ऐसी कंडीशन में भी डॉक्टर डेयरी फिलिंग सिरप इस्तेमाल करने की सलाह देते हैं। यदि हम बात करें डेयरी फिलिंग सिरप की कंपनी की, तो डेयरी फिलिंग सिरप को जायडस हेल्थ केयर द्वारा बनाया जाता है। और यदि हम बात करें इसके प्राइस की, तो इसकी MRP 72 रुपये होती है, जो कि 200 ml की एक बोतल में आती है।